उस आदमी ने चुपके से अपने बैग में एक परमाणु बम छिपा लिया। फिर उसने 8वीं रूट आर्मी के एक सैनिक की लापरवाही का फायदा उठाया और चुपचाप जापानी सैनिकों के ट्रक के नीचे जा छिपा। इसके बाद उसने रस्सी को ट्रक के किनारे से बांध दिया और बड़ी सावधानी से परमाणु बम को उल्टा लटका दिया। उसकी योजना थी कि जैसे ही ट्रक थोड़ा हिलेगा, बम नीचे गिरकर विस्फोट कर जाएगा। कुछ ही देर में जापानी सैनिक जल्दबाजी में इकट्ठा होने लगे। बिना किसी शक के वे एक एक करके ट्रक पर चढ़ गए। उनकी हलचल से ट्रक के नीचे लटका बम हिलने लगा, लेकिन उम्मीद के विपरीत सभी सैनिकों के चढ़ जाने के बाद भी वह जमीन पर नहीं गिरा। इसी बीच पहाड़ी पर मौजूद जापानी सैनिकों ने अचानक अपना मिशन रद्द करने की कोशिश की। जब उनका कूदने का अभियान असफल होने वाला था, तब पहले से घात लगाए बैठी 8वीं रूट आर्मी ने उन पर जबरदस्त हमला बोल दिया। एक अधिकारी ने अपने सैनिकों को तुरंत वाहन भगाने का आदेश दिया। तेज रफ्तार और लगातार झटकों के कारण आखिरकार परमाणु बम जमीन पर गिर पड़ा। अगले ही क्षण एक भीषण विस्फोट हुआ, जिसने पूरे इलाके को हिला दिया। इस प्रकार बड़ी संख्या में जापानी सैनिक उस विनाशकारी धमाके का शिकार